नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आराध्या आरएएस एकेडमी में। दोस्तों, ग्रुप डी के लिए और एनटीपीसी के लिए मॉडल पेपर्स की सीरीज चल रही थी। एनटीपीसी के लिए मैं आपको 7 मॉडल पेपर करवा चुका हूं और ग्रुप डी के लिए मैं आपको 9 करवा चुका हूं। ये हमारा होने वाला है आज का ग्रुप डी का मॉडल पेपर 10वां। तो स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। और दोस्तों ध्यान रखिएगा, जितने भी ये मॉडल पेपर मैं करवा रहा हूँ ये प्रीवियस ईयर के एग्जाम के हैं। और ये जो मॉडल पेपर है ये 10 अक्टूबर 2018 को शिफ्ट 3rd में लगा था, जिसके 50 क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आया हूँ और 50 अगले क्वेश्चन आपके अगले सेशन में होंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, प्रेस द बेल आइकन और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो देखिए भाई, पहला क्वेश्चन आज का, वर्ष 2018 में त्रिपुरा चुनावों में कौन सा राजनीतिक दल सत्ता में आया था? तो वो था भाई बीजेपी। ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो उक्त समूह से संबंधित नहीं है। तो भाई देखिए, जो बस्टर्ड होता है, बस्टर्ड या गोडावन, ये ऐसे पक्षी हैं जो बड़े आकार के होते हैं और शुष्क व अर्धशुष्क घास के मैदानों में पाए जाने वाले होते हैं। ठीक है, और बाकी ये जो है ये पक्षी नहीं है, तो जो संबंधित नहीं होगा वो होगा बस्टर्ड। अगला क्वेश्चन देखिए, किस भारतीय ऐप को वर्ल्ड गवर्नमेंट समिति 2018 में सर्वश्रेष्ठ गवर्नमेंट सेवा का पुरस्कार प्राप्त हुआ? तो वो था भाई ऑप्शन नंबर 2 उमंग। अगला क्वेश्चन देखिए, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 2 6 वाले तत्व की पहचान करें। भाई 2 पहले विन्यास में, दूसरे में 6 है, तो ये कितना हो गया 8, अर्थात 8वें नंबर पे कौन सा आता है? ऑक्सीजन। तो ऑप्शन नंबर जो 3 है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सुहासिनी ने खरबूजों, अनानास और केलों का प्रयोग करके फलों का एक सलाद बनाया। फलों के कुल भार में से 1/5 भाग खरबूजे के कारण था, शेष भार 3/4 भाग था, और जो था वो केलों का था। और फलों के कुल भार का कितना भाग अनानास था? भाई अनानास के बारे में पता लगाना है, तो चलो मान लेते हैं जितने भी ये फल थे, खरबूजा, अनानास और केला, जो इनका कुल भार था वो मान लेते हैं हम x। तो खरबूजे का दे रखा है कितना? 1/5, अर्थात x/5 हो जाएगा। ठीक है, और जो दे रखा है किसका, तो शेष भाग कितना आ जाएगा? भाई जब खरबूजों का 1/5 दे रखा है तो टोटल जो बाकी बचा भाग वो कितना हो जाएगा? वो x माइनस x/5 हो जाएगा, अर्थात कितना हो जाएगा भाई? शेष भाग 4x/5 हो जाएगा। अब केलों का भार, जो केलों का भार दिया गया है वो कितना दिया गया? 3/4। शेष भार में 3/4 दे रखा है केलों का, और शेष भार हमने अभी ज्ञात किया 4x/5, तो 3/4 आ जाएगा इसका। 4x/5 का 3/4 आ जाएगा किसके लिए? केलों के लिए। इसको सोल्व करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा भाई? 4 से 4 कैंसिल हो जाएगा, तो 3x/5 ये आ गया केलों के लिए। और जो फलों के कुल भार का 1/5 खरबूजे का था, तो x/5 ये हो गया खरबूजे के लिए। ठीक है, अब पूछा है अनानास का, तो भाई फलों का आ गया, जिसमें खरबूजे का आ गया और केले का आ गया, और अनानास का ज्ञात करना है। मतलब इन दोनों को जोड़ के अगर कुल फलों के भार में से घटा दिया जाए तो आपके पास अनानास का आ जाएगा। इसको ऐड करके जब आप x में से माइनस करोगे तो आपके पास आएगा क्या? x माइनस 4x/5, अर्थात x/5। मतलब कि कुल फलों का जो 1/5 भाग होगा, x का कुल फल कितने थे? x, इसका जो 1/5 भाग होगा वो किसका भाग हो जाएगा? अनानास का। अर्थात ऑप्शन नंबर जो 4 है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि फलों के कुल भार का कितना भाग अनानास था? भाई 1/5 भाग था अनानास। अगला क्वेश्चन देखिए, एक कार 50 न्यूटन के स्थिर बल के साथ 100 मीटर की दूरी तय करती है, तो कार द्वारा किया गया कार्य यह है। तो भाई क्या है वो कार्य, वो आपको निकालना है। भाई देखिए, F दे रखा है आपको कितना? 50 न्यूटन। बल जो है वो 50 न्यूटन दिया हुआ है। D जो आपको दिया हुआ है वो दिया हुआ है 100 मीटर। आपको W निकालना है, कार्य निकालना है। तो सीधा सीधा फॉर्मूला होता है W का F इंटू डी। F दिया हुआ है 50, D दिया गया है 100, मल्टीप्लाई कर दो 5000, और जो कार्य का मात्रक होता है वो होता है जूल, तो 5000 जूल। ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कथन दिया गया है, निष्कर्ष दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा निष्कर्ष उसकी पालना करता है। तो दिया हुआ है कोई पेन पेंसिल नहीं है। भाई मान लेते हैं ये पेन है, तो कोई भी पेन पेंसिल नहीं है, मतलब पेंसिल एकदम अलग होगी, ये पेंसिल हो गई। अब बोल रही है कुछ पेंसिल काले हैं, तो कुछ पेंसिल कालों के लिए इस तरह से आ जाएगा, कुछ पेंसिल जो है वो काली हो गई, ये हो गई पेन पेंसिल, ये पेंसिल, और ये हो जाएंगे पेन। अब देखिए निष्कर्ष क्या है, कुछ काले पेन है, तो कुछ काले पेन नहीं हो सकते, ये गलत है। कुछ पेंसिल पेन है, तो कुछ पेंसिल पेन नहीं हो सकती इसके अनुसार। तो जो निष्कर्ष 1 और 2 दोनों ही पालना नहीं करते, तो ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अखिल पार्क
में एक बच्चे से मिलता है। बच्चा अखिल की अपनी माँ के छोटे भाई के रूप में पहचान कराता है। बच्चा अखिल का क्या लगता है? भाई देखिए, अखिल है, ये जो अखिल है ये किससे मिलता है? एक बच्चे से। ये हो गया बच्चा, ठीक है। बच्चा अखिल की अपनी माँ के छोटे भाई के रूप में, तो भाई अपनी माँ के, ये इसकी बच्चे की माँ के, और ये जो है छोटा भाई, ये इसका छोटे भाई के रूप में इसका इंटरव्यू करवा रहा है इसका, ठीक है, पहचान करवा रहा है छोटे भाई के रूप में। तो ये क्या लगेगा भाई? बच्चे की माँ का भाई क्या लग जाएगा भाई इसका? तो ये अखिल इसका क्या लगेगा? मामा, अर्थात अखिल का बच्चा क्या लगेगा? भांजा। तो ऑप्शन नंबर ए है भतीजा या भांजा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जातक कथाओं में खालिस्तान के जन्म और उनके पूर्व जन्म का वर्णन मिलता है। तो भाई किन का मिलता है? वो मिलता है बुद्ध का। जातक कथाओं में बुद्ध का वर्णन मिलता है। ऑप्शन नंबर 4 है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सुनन्या सुमा की दादी है। सुमा के भाई सूर्या का सुनन्या से क्या रिश्ता है? तो देखिए भाई इसको कैसे करेंगे भाई। सुनन्या सुमा की दादी है, तो सुमा की दादी है कौन? सुनन्या। सुनयना ये इसकी दादी हो गई, दादी। और क्या बोला है कि सुमा के भाई सूर्या का, सुमा के भाई सूर्या का सुनयना से क्या रिश्ता है? तो भाई वही होगी इसकी पोता लगा इसका। भाई जब ये आपस में बहन भाई हैं तो ये इसका पोता ही तो लगेगा। तो जो ऑप्शन नंबर 3 है पौत्र, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ष 2018 के FDI कॉन्फिडेंस इंडेक्स में भारत की स्थिति क्या है? तो वो है भाई स्थिति नंबर 11वें स्थान पे है इसकी रैंक। ऑप्शन नंबर 3 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भाई कथन दिया गई है, धारणाएं दी गई हैं, आपको बताना है कि कौन सी जो धारणा है वो अंतर्निहित है कथन के अनुसार। देखिए क्या दिया हुआ है, एक नौकरी के विज्ञापन में दर्शाया गया है उम्मीदवार के पास उत्कृष्ट संप्रेषण कौशल और 2 व्हीलर होना अनिवार्य है। तो भाई धारणाएं दी गई हैं क्या कि इस नौकरी में अधिक यात्रा करनी पड़ेगी और इस नौकरी के लिए अंग्रेजी और स्थानीय भाषा अनिवार्य है। तो भाई कौन सा सही हो जाएगा इसमें? जो इस नौकरी में अधिक यात्रा करनी पड़ेगी, ये तो इसका सही है क्योंकि 2 व्हीलर होना अनिवार्य है, तो भाई ये तो सही है। लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है कि अंग्रेजी और स्थानीय भाषा अनिवार्य है, तो ये इसका गलत हो जाएगा। तो केवल जो एक अवधारणा है वो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए, विषम आकृति का चयन करना है NaZL में। तो आप देख सकते हैं कि भाई जो N है, A है और Z है, ये 3 रेखाओं से मिलकर बनेंगी, जबकि जो L है इसको हम 2 रेखाओं से ही मिलकर बना सकते हैं। तो जो ऑप्शन नंबर जो इसका D हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आपको बताना है कि रिक्त स्थान में क्या आएगा, इस इधर की जगह क्या आएगा। तो देखिए किस तरह से करेंगे। आप तीर के निशान को इसमें देखिए, सबसे पहले तीर का निशान इसमें एक में ब्लैंक है, फिर भरा हुआ है, फिर ब्लैंक है, तो सीधी सी बात है अगले में तो ब्लैंक आएगा, मतलब कि भरा हुआ आएगा, तो ये बिल्कुल आ जाएगा। अब स्टार को देखिए, जो स्टार है, स्टार की स्थिति देखिए, स्टार की एक बार तो यहाँ पे भरी हुई है, फिर वो घूम के इधर की साइड गई, फिर जस्ट ये तीर के साथ इधर आ गई। तो अब की बार जो स्टार की स्थिति आनी चाहिए वो आनी चाहिए यहाँ पे, ठीक है। और जो ये हमारा तीर का निशान है, इसकी जो स्थिति आनी चाहिए वो आनी चाहिए यहाँ पे, और जो बचा हुआ है वर्ग वो आना चाहिए। वो किस तरह का आएगा पहले तो वो देखिए भाई, पहले तो था भरा हुआ, फिर है ब्लैंक, फिर भरा हुआ, तो इस बार जो आएगा वो आ जाएगा ब्लैंक, मतलब कि इस तरह का, पहले वर्ग और फिर उसके चारों ओर इस तरह का आएगा। तो ये कहाँ दिया हुआ है? ये आकृति नंबर बी में दिया हुआ है आपको, अर्थात जो ऑप्शन नंबर 1 है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, प्योंगयांग निम्नलिखित देशों में से किसकी राजधानी है? तो प्योंगयांग राजधानी है भाई उत्तरी कोरिया की, ऑप्शन नंबर 2 है जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन से जानवर के नेत्र बहुत ही साधारण होते हैं? वास्तव में रोशनी को पहचानने वाले केवल नेत्र बिंदु होते हैं। तो इसका जो हो जाएगा भाई प्लेनेरिया, ऑप्शन नंबर जो 4 है प्लेनेरिया हो जाएगा। इस जानवर के नेत्र बहुत ही साधारण होते हैं परंतु रोशनी को पहचानने वाले केवल नेत्र बिंदु होते हैं। तो ऑप्शन नंबर 4 है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो भाई सभी जानते होंगे योगी आदित्यनाथ है वर्तमान मुख्यमंत्री।
अगला क्वेश्चन देखिए, प्लस का अर्थ इंटू दिया हुआ है, माइनस का डिवाइड, इंटू का माइनस, डिवाइड का प्लस है, तो इसका आपको मान निकालना है। तो भाई 18 प्लस का दिया हुआ है इंटू 32, माइनस का दिया हुआ है डिवाइड 4, इंटू का दिया हुआ है माइनस 8, और जो डिवाइड का दिया हुआ है वो प्लस 3। इसको सोल्व करेंगे बोर्ड मास के नियम से, पहले करेंगे डिवाइड करेंगे तो 18 इंटू 8, उसके बाद जो लिख दीजिए क्या बच रहा है -8 प्लस 3 पे, फिर उसके बाद करेंगे इंटू, ये जो बचा उससे लिख देते हैं -8 प्लस 3 -5 हो जाएगा, इंटू करोगे तो 144 -5 अर्थात आपके पास 139। ऑप्शन नंबर 2 है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, को साधारण भिन्न में, इस तरह को साधारण भिन्न में कन्वर्ट करना है आपको। तो ये क्वेश्चन मैं आपको कई बार बता चुका हूँ पहले भी। तो देखिए किस तरह से करेंगे भाई, 0.0345 और 45 पे लगा हुआ है बार, ठीक है। तो भाई सबसे पहले तो पॉइंट हटा दो। पॉइंट जब आप हटाओगे तो आपके पास कितना बचेगा नीचे, पॉइंट हटाओगे तो आ जाएगा 1 2 3 4, ये तो आ जाएगा 4 बार, ठीक है। अब इसमें क्या करना होता है भाई, जितने भी बार लगे होते हैं, जितनी भी संख्याओं पे बार लगे होते हैं, जितने भी संख्याओं पर बार लगे हों उसके नीचे उतना ही 99 कर देते हैं। कितना कर देते हैं, उस जैसे कि अगर ये लिखा होता है कि 0.39 का बार, जब बार हटाते हैं तो उतनी ही बार नीचे क्या आ जाता है भाई, 99 आ जाता है। इस तरह से इसको लिख देते हैं। तो इसमें 2 बार पे लगा हुआ है तो 2 बार पे लगा देते हैं। तो भाई 345 नीचे 99 और 1000 था, नीचे 1000 भी तो था, जब पॉइंट हटाया तो नीचे 1000 लिया था, 1000 से इंटू करेंगे तो ये हो जाएगा, ठीक है। और जो अब 345 और ये पॉइंट से पहले है तो इसमें से माइनस कर दिया जाता है 3। अब इसको आप सोल्व कर लीजिए, तो 342 अपॉन में 9900 और ये आ जाएगा, इसको काटोगे तो 19 अपॉन में 550, अर्थात जो ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपका वो हो जाएगा 19 अपॉन में 550, अर्थात ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कथन दिए गए हैं, फिर निष्कर्ष दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा निष्कर्ष जो है पालना करता है और कौन सा नहीं। देखिए, क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष ने कहा जिन लोगों को साक्षात्कार किया जाएगा वे पूर्व भारतीय विकेट कीपर हैं और वे कोच के पद के लिए उपयुक्त हैं। तो निष्कर्ष दिए गए हैं, क्या निष्कर्ष दिया हुआ है, देखिए भाई, बोर्ड के प्रमुख मानते हैं कि पूर्व क्रिकेटर कीप कोच के लिए सबसे अच्छा विकल्प है। तो ये सही है भाई। पूर्व विकेट कीपरों के पास पिच पर अधिक अनुभव है, तो ये भी बिल्कुल सही है। अर्थात जो निष्कर्ष एक और दोनों ये पालना करते हैं। तो ऑप्शन नंबर 4 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, गुरुत्वीय त्वरण जी पर निर्भर नहीं करता। भाई किस पे गुरुत्वीय त्वरण निर्भर नहीं करता, भाई गुरुत्वीय त्वरण का फॉर्मूला क्या होता है, जी इक्वल्स टू सार्वत्रिक नियतांक इंटू एम अपॉन में आर स्क्वायर। तो भाई एम पे कर रहा है द्रव्यमान से, ठीक है। तो जो गिरने वाली वस्तु का द्रव्यमान होगा, तो देखिए भाई पृथ्वी के द्रव्यमान से तो निर्भर कर रहा है, गुरुत्वीय स्थिरांक से भी निर्भर कर रहा है और आर त्रिज्या से भी निर्भर कर रहा है, परंतु गिरने वाली वस्तु के द्रव्यमान से इसका कोई अर्थ नहीं है, मतलब छोटे एम से इसका कोई अर्थ नहीं होगा, तो ये इस पर निर्भर नहीं करेगा। तो ऑप्शन नंबर 3 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अधिक सांद्रित H2SO4 के साथ 443 केल्विन पर एथेनॉल गर्म करने पर एथेनॉल के निर्जलीकरण में प्राप्त होती है। तो देखिए भाई क्या दिया हुआ है, एथेनॉल दिया हुआ है आपको, अर्थात C2H5OH, इसको सांद्रित H2SO4 के साथ आपको 443 केल्विन के साथ गर्म करना है। तो आपके पास आएगी भाई H2CH2G और जो बाहर निकलेगा वो होगा H2O जल, और ये क्या हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा एथाइन, ठीक है। तो एथाइन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो ऑप्शन नंबर 2 है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 2 सी है, इसके लिए एथ लगेगा, 1 सी होता तो मैथ हो जाता। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नीचे दिए गए आकृति में दर्पण छवि का चयन करिए। भाई दर्पण छवि आपको बतानी है, इसमें कौन सी होगी। तो देखिए भाई विकल्प ए को ही देख लीजिए, यही दर्पण छवि है इसकी, अर्थात ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, संक्षारण एक गंभीर समस्या है। तो भाई किसका संक्षारण एक गंभीर समस्या है, तो वो है भाई Fe आयरन, इसको आयरन बोलते हैं Fe को, ठीक है। इसका जो संक्षारण है ये एक गंभीर समस्या है, क्योंकि इसके संक्षारण से इस पर रस्ट जमा हो जाती है, रस्ट बोले तो जंग इसके जमा हो जाती है, ठीक है। अगला देखिए, वर्ष 1928 में फिल्म देवदास के निर्देशक थे। तो भाई कौन थे,
तो उनके जो निर्देशक थे वो थे नरेश मित्रा। ऑप्शन नंबर जो 4 है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, नरेश मित्रा ने इसको निर्देशित किया था। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि 100 वर्षों की अवधि सामान्य वर्ष 365 दिन में पी सामान्य वर्ष है तो पी का मान हो सकता है। तो भाई पी का मान देखिए किस तरह से निकालेंगे इसमें। तो भाई हमको क्या कहते हैं कि 100 वर्षों की अवधि में 76 तो साधारण वर्ष होते हैं, 100 वर्षों की अवधि में 76 तो साधारण वर्ष होते हैं और जो बचे होते हैं 24 ये होते हैं लीप वर्ष। तो P बराबर जो साधारण वर्ष आ गए वो कितने हो गए 76, तो यही तो होगा। ऑप्शन नंबर जो 2 है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आपको दर्पण छवि किसकी है ये बताना है। तो भाई किसकी है, तो विकल्प आप देखिए तीसरा वाला विकल्प देखिए, क्या इसकी दर्पण छवि है। देखिए किस तरह से बनाएंगे, बिल्कुल ऑप्शन नंबर जो 3 है वो इसकी दर्पण छवि हो जाएगी। सबसे पहले ये आ जाएगा, ये साइड में जाएगा इधर की साइड, और ये इधर होगा और ये कुछ इस तरह से होगा। तो भाई जो दर्पण 3 है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा, ऑप्शन नंबर 3 इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित 3 शब्दों के लिए सर्वश्रेष्ठ उपयुक्त वेन आरेख चुने। भाई बस, कार और साइकिल। तो बस एक अलग चीज़ है, कार एक अलग चीज़ है, साइकिल अलग चीज़ है, तो तीनों का अलग अलग ही बनेगा जो ऑप्शन नंबर 1 में दिया है। ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी विकल्प आकृति प्रश्न आकृतियों की निकटतम समानता है। तो भाई समानता दर्शानी है आपको, कौन सी है जो, देखिए जो डी आकृति है वो देखिए बस इस आकृति में और इस आकृति में सिर्फ इतना फर्क है कि इसको बस पलटा गया है। तो जो सबसे निकटतम समानता होगी वो डी आकृति में होगी, अर्थात ऑप्शन नंबर 2 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, x 5 दशमलव स्थानों तक पूर्णांक 0.70000 है तो x का अंतराल होगा। भाई x का अंतराल ज्ञात करना है, किस तरह से ज्ञात करेंगे। देखिए जो x का अंतराल हो जाएगा, भाई पूर्णांक ये है तो देखिए किस तरह से ज्ञात करते हैं। भाई कोई भी दशमलव संख्या के यदि अंतिम अंक 5 या 5 से अधिक होते हैं, किसी भी दशमलव संख्या का अंतिम अंक 5 या 5 से अधिक होता है, तब उससे पहले एक अंक जोड़ देते हैं। क्या कर देते हैं भाई, उससे पहले एक अंक जोड़ देते हैं, परंतु यदि अंतिम अंक 5 से छोटा है तब उसे छोड़ देते हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें 5 है तो इसमें एक जोड़ देंगे, तो ठीक है भाई एक तो जोड़ दीजिए और एक दीजिए घटा। तो देखिए अंतराल क्या आ जाएगा, जब आप एक घटाएंगे तो आपके पास आएगा लगभग 6.6995, जो हो जाएगा x इससे छोटा, x इससे रहेगा बड़ा और बराबर, या फिर x रहेगा छोटा किससे 0.700005। तो अंतराल जो आएगा वो आपका ये आ जाएगा, जो आपको ऑप्शन नंबर 1 में मिलेगा। ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या 12 से विभाज्य है। भाई 12 से विभाज्य है, तो जो 12 से विभाज्य होने के लिए क्या होता है भाई, उसका जो अंक तीसरा और जो चौथा है उसका अंक 3 और 4 से विभाज्य होना आवश्यक होता है। अगर 12 से विभाज्य है कोई संख्या तो उसका अंक 3 और 4 से विभाज्य होना आवश्यक होता है। अब देखिए संख्या क्या दी गई है, संख्या आप 5, 3, 4, 6 और 0 को देखिए। इसमें जो ऑप्शन नंबर 3 में दी गई है इसको देखिए, इसके जो अंतिम 2 अंक हैं, जो अंतिम इसके 2 अंक है, जो 60 है, वो जो 60 अंक है इसका अंक तीसरा और चौथा, अर्थात जो 60 है इसका जो अंक वो 4 से पूर्णतः विभाज्य है। मतलब कि क्या होता है भाई, जो 12 से विभाज्य होने के लिए ये जो शर्तें होती है वो ये होती हैं कि या तो वो 3 से और जो 4 है, या तो 3 से और चौथे से, दोनों से, ये जो उसकी जो पीछे वाली संख्या होती है ये विभाज्य होनी आवश्यक होती है। तो देखिए अंतिम देखिए 60 इसमें, तो देखिए 60 जो है वो 3 से विभाज्य है और 4 से भी विभाज्य है। ठीक है, 3 से विभाज्य है और 4 से भी विभाज्य है, तो ये तो हो जाएगी एक पहली कंडीशन। और दूसरी कंडीशन क्या होती है, जो संख्याओं का योग होता है, जो संख्याओं का योग होता है वो 3 से विभाज्य होना चाहिए। तो 5 + 3 + 8, 8 + 4 12, 12 और 4 18, 18 + 0 18, जो किससे विभाज्य हो गया भाई 3 से। तो 3 से अगर ये विभाज्य है इसके अंकों का योग, ठीक है, और इसके जो लास्ट के जो अंक हैं वो 4 से विभाज्य है, ये कंडीशन अगर पूरी हो अर्थात वो 12 से विभाज्य होता है। तो जो ऑप्शन नंबर 3 है ये इन दोनों कंडीशनों को पूरा करता है, तो जो ऑप्शन नंबर 3 है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए,
एक कोड प्रणाली में लो को KJC के रूप में और स्टैक को BXEN के रूप में लिखा जाता है, उस कोड प्रणाली में स्लेट को कैसे लिख सकते हैं? तो देखिए भाई पहले तो ये ज्ञात कर लेते हैं कि इनको कैसे लिखा है इन्होंने। तो देखिए भाई कैसे, L लो को KJC में, तो L और K, ठीक है, O को लिखा इन्होंने क्या, O के लिए क्या आ गया L, और W के लिए जो आया है वो आ गया है C, ठीक है। तो देखिए भाई L के लिए K लिखा है, O के लिए LOW ये आया है, और ये है KLC, सॉरी ये जो है ना यहाँ पे मिस्टेक है भाई, ये KJC नहीं है, ये KLC ही है, KLC है ये, KLC। अगला देखिए स्टैक के लिए S के लिए इन्होंने लिखा है B, T के लिए लिखा है X और A के लिखा है E। इसमें भाई कोई ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है कि भाई इतने पद पे है 3 अक्षर छोड़ के या 4 अक्षर छोड़ के है, इसमें सीधा सीधा है। L के लिए K है, ठीक है, S के लिए B है और T के लिए X है और A के लिए E है। तो उसी प्रकार से जो SLAT हमें निकालना था वो सीधा सीधा निकाल लिया। S के लिए था S के लिए था B, ठीक है, L के लिए था K और A के लिए क्या था E, और जो हमारा ये T है T के लिए था X। तो BKXEX, इसका सही आंसर हो जाएगा, अर्थात जो ऑप्शन नंबर 2 है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि कहीं आप सोच रहे हो कि अगर A के लिए अगर C दिया हुआ है तो इसका +2 करके लिया होगा, बिल्कुल ऐसा नहीं है। इसमें सीधा सीधा अक्षर दिया हुआ है, ठीक है। अगला देखिए 2x बराबर sec a दिया हुआ है, 2/x बराबर tan a है, तो 2x² माइनस 1/x² का मान आपको ज्ञात करना है। देखिए भाई 2x बराबर जब sec a दिया हुआ है, ठीक है, तो x बराबर क्या आ जाएगा, sec a/2 आ जाएगा। अब दोनों ओर वर्ग कर दीजिए, x² हो जाएगा, ये x², इसका x² मतलब कि ये sec² a/4 हो जाएगा, ये हो जाएगा। अगला दिया हुआ है 2/x tan a, ये दिया हुआ है, इसको कैसे लिख देंगे भाई, ये हो जाएगा 1/x, 2 को इधर कर दीजिए वज्र गुणा करके, तो ये हो जाएगा tan a/2। अब इसमें भी दोनों ओर वर्ग कर दीजिए, इसमें भी देखिए भाई x² का मान हमने निकाल लिया है sec² θ/4, ठीक है, जो यहाँ पे हम पुट कर देंगे। अब जब इसकी ओर वर्ग करोगे तो आपको 1/x² का मान आ जाएगा, ठीक है, तो वो क्या आएगा, वो आ जाएगा आपके पास tan² a/4, 1/x² का मान, x² का मान हमने निकाल लिया, 1/x² का मान हमने निकाल लिया, सीधा सीधा मान पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। x² का मान क्या लिखेंगे, sec² a/4 माइनस tan² a/4, और भार दिया गया है 2, एलसीएम ले लो, एलसीएम आ जाएगा 4, sec² a माइनस tan² a, और भार है 2 से ये कट जाएगा, बचेगा 2, और sec² a माइनस tan² a क्या होता है, सर्व समीकरण पड़ी होंगी जिसमें sin² θ माइनस sin² θ प्लस cos² θ बराबर 1 होता है, ठीक है, उसी प्रकार sec² a माइनस tan² a भी बराबर 1 होता है। तो ये आ जाएगा भाई 1/2 इंटू 1, अर्थात 1/2 इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 34 नंबर, एक समोसा विक्रेता अपने दोस्त के साथ अपनी व्यावसायिक स्थिति पर चर्चा करता है। वह कहता है पिछले वर्ष और इस वर्ष के बीच उसने अपनी आय 3 गुना कर ली है। वह प्रत्येक समोसा 20 रुपये का बेचता है। उसने पिछले वर्ष 1,20,000 का लाभ कमाया था। इस वर्ष औसतन वह प्रति माह कितने समोसे बेचता है। तो देखिए भाई, एक समोसे का मूल्य आपको दे रखा है 20 रुपये, ठीक है, पिछले वर्ष का लाभ दे रखा है 1,20,000 पिछले वर्ष का लाभ, और इस वर्ष का लाभ कितना हो जाएगा भाई, क्योंकि अपनी आय का 3 गुना कर लिया है उसने इस वर्ष, पिछले वर्ष की अपेक्षा इस वर्ष उसने अपनी आय का 3 गुना कर लिया है। तो इस वर्ष का जो लाभ हो जाएगा वो कितना हो जाएगा भाई, 1,20,000 का 3 गुना, अर्थात 3,60,000, ठीक है। अब पूर्व वर्ष में बेचे गए अगर समोसे हों वो कितने हो जाएंगे भाई पूर्व वर्ष में, क्योंकि एक समोसे का मूल्य था कितना, 20 रुपये, तो पूरे वर्ष में
जो हो जाएगा इस वर्ष के लिए निकाल लेते हैं, नए वर्ष के लिए। नए वर्ष में आ गई थी उसकी आय 3,60,000 और एक समोसे का जो मूल्य था वो था 20। तो समोसों की संख्या कितनी आ जाएगी? 3,60,000 अपोन में 20, ये आ जाएगी। ये आ जाएगी 18,000। इसको डिवाइड करोगे तो आपके पास आ जाएगा 18,000। ठीक है। अब देखिए प्रति वर्ष समोसों की औसत बिक्री हमें ज्ञात करनी है कि भाई यही तो है, औसतन तो पूछा है। तो प्रति वर्ष समोसों की औसत बिक्री अपने को ज्ञात करनी है, किसके लिए? प्रति माह के लिए। ये आ गई आपके पास 18,000 आ गई आपके पास समोसों की कुल संख्या। अब समोसों की कुल संख्या आ गई प्रति वर्ष के लिए 18,000। ठीक है। प्रति माह के लिए पूछा है, एक साल के जब 18,000 आ गए तो प्रति माह के लिए पूछा है, तो एक साल में कितने माह होते हैं भाई? 12। इसको 12 से डिवाइड कर देंगे तो प्रति माह आ जाएगी। तो प्रति माह आ जाएगी 18,000 बटे 12 अर्थात 1,500 समोसों की औसतन बिक्री, अर्थात जो प्रति माह वो 1,500 समोसों की नए वर्ष के लिए औसतन बिक्री करता है। तो ऑप्शन नंबर 3 जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वह सही चित्र जो प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करता है। तो वे प्रश्न चित्र के अनुसार क्या आएगा? देखिए भाई पहले थी 3 रेखाएं और 3 डॉट, फिर 4 रेखाएं और 4 डॉट। ठीक है। इसी के प्रकार जब 4 रेखाएं और 4 डॉट थी तो अगली बार क्या आ जाएगी भाई? 5 रेखाएं आ जाएंगी और 5 ही डॉट आ जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय नौसेना के विशाखापट्टनम आधारित खालिस्तान के स्थान पर समिति पत्र पर हस्ताक्षर किया। इसके आधार पर भारतीय नौसेना के सबमरीन सपोर्ट ऑपरेशन को तटीय क्षेत्रों में संचालित करने के लिए 2 ड्राइविंग सपोर्ट वेसल DSV का निर्माण किया जाना है। तो खालिस्तान में क्या आएगा भाई? देखिए विशाखापट्टनम आधारित के साथ किसके साथ किया था भाई? वो किया था ऑप्शन नंबर जो 3 देखिए आप, HSL हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड। ऑप्शन नंबर 3 जो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जतिन 7.5 किलोमीटर अधिक दूरी तय करता है यदि वह प्रति घंटे 4 किलोमीटर की बजाय 9 किलोमीटर चलता है। उसके द्वारा तय की गई दूरी वास्तव किलोमीटर में क्या है? तो देखिए किस तरह से करेंगे इस सवाल को। भाई दूरी क्या होती है? दूरी का फॉर्मूला आप जानते हैं कि 4 इंटू समय होता है। ठीक है। मान लेते हैं जो समय है वो T मान लेते हैं, समय T मान लेते हैं। पहले क्या है? 9 किलोमीटर, 4 किलोमीटर की बजाय 9 किलोमीटर चलता है तो 4 होगी 9 इंटू समय हो जाएगा T माइनस, पहले करता है किसकी बजाय करता है? 4 किलोमीटर की बजाय, तो 4 इंटू T हो जाएगा। तो ये अंतर दे रखा है आपको, 7.5 किलोमीटर की अधिक दूरी तय करता है। भाई ये कैसे आया? देखिए कि 4 किलोमीटर प्रति घंटे की बजाय वो 9 किलोमीटर प्रति घंटे से चलता है, तब जाके वो 7.5 किलोमीटर की दूरी तय करता है अधिक। तो इसमें इस दूरी में से जब इस दूरी को घटा देंगे तभी तो ये अंतर दिया हुआ है। तो इससे टाइम पूछा गया है आपसे सीधा सीधा, तो टाइम इससे कितना आ जाएगा? इसको जब आप सोल्व करोगे तो T बराबर आ जाएगा 1.5। T हमने निकाल लिया 1.5। अब वास्तविक दूरी इससे पता लगानी कि उसके द्वारा तय की गई दूरी वास्तव में कितनी है। ठीक है। तो भाई 4 किलोमीटर की बजाय चलता था वो 9 किलोमीटर अगर चलता तो वास्तविक दूरी तो तभी होगी जो वास्तविक चाल से चल रहा है, तभी तो वास्तविक दूरी निकलेगी। और वास्तविक दूरी इसमें दी गई 4 किलोमीटर। ये तो सिर्फ एक अनुमान था कि अगर 9 किलोमीटर चले 4 किलोमीटर की बजाय तो उसको 7.5 किलोमीटर की दूरी तय करता है। और इसकी सहायता से हमने T निकाल लिया 1.5 घंटे। अब वास्तविक चाल के लिए क्या करेंगे? टाइम है, चाल है 4 किलोमीटर, तो उसको इंटू कर दीजिए। तो 1.5 इंटू 4 आप करोगे तो 6 किलोमीटर आ जाएगा। तो वास्तविक जो दूरी है वो इसकी 6 किलोमीटर आ जाएगी। ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रति मस्तिष्क के विषय में कौन सा विकल्प असत्य है? तो देखिए भाई कौन सा विकल्प असत्य है, वो है कि इसके 3 भाग होते हैं, 2 पार्श्व अर्धगोला और एक केंद्रीय विमर्शक। तो ये जो है इसके लिए असत्य है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि प्रति मस्तिष्क के लिए इसके दो गोलार्ध होते हैं, दाएं एवं बाएं होते हैं, और ये मस्तिष्क का सबसे बड़ा विकसित भाग पूरे मस्तिष्क का लगभग 80% होता है। जो इसमें आपको दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, पर जो 2 भाग होते हैं वो इसके होते हैं दाएं व बाएं गोलार्ध में। ठीक है। अगला देखिए, विषम की पहचान करनी है आपको। तो देखिए इसमें विषम कौन सा है? तो विषम हो जाएगा भाई F। बाकी सब आप देख सकते हैं कि भाई जल प्रतिबिंब या फिर आप दर्पण प्रतिबिंब भी बोल सकते हैं। इनको अगर उल्टा रख दिया जाए तो भाई जल प्रतिबिंब है, पर जो ये F है, F का सीधा सीधा F दिया हुआ है, तो सीधा सा है कि ये इसमें विषम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। HIV का पूर्ण रूप क्या है? भाई HIV का पूर्ण रूप क्या है? वो है भाई ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस।
ठीक है, ऑप्शन नंबर जो 2 है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अल्फांसो किस फल की किस्म है? तो किस फल की किस्म है भाई? वो है आम की। ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, 5 सेब और 9 संतरों की कुल लागत ₹57 है और 9 सेब और 5 संतरों की कुल लागत ₹69 है। तो 3 सेब और 2 संतरों की लागत आपको ज्ञात करनी है। तो देखिए भाई कैसे निकालेंगे। 5 सेब 5x, 9 संतरे 9y, इनकी लागत दे दी ₹57। ठीक है, अब 9x प्लस 5y, इनकी लागत दे दी ₹69। विलोपन विधि से x और y का मान निकालिए। x का आ जाएगा कितना? 6, y का आ जाएगा कितना? 3। अब पूछा है 3 सेब अर्थात 3x प्लस 2y। तो x का मान था 6, 3 इंटू 6 18, 2 इंटू 3 6, 18 प्लस 6 अर्थात 24। इसका आंसर आ जाएगा 1। ईजी क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न श्रृंखला में अगली संख्या का पता लगाएं। 5, 18, 44, 83। पहले तो देखिए ये कैसे आई भाई। देखिए 8 प्लस 8 से अगर 18 से अगर 5 आया है, 5 से अगर 18 आया है तो इसमें ऐड हुआ है 13। फिर 18 से जो 44 आया है इसमें ऐड हुआ है 26। फिर 44 से अगर 83 आया है तो इसमें ऐड हुआ है कितना? 39। मतलब कि इनमें गैप है 13 का, इसमें गैप है 13 का, तो अगला भी गैप आएगा 13 का। तो 36 में जब आप 13 ऐड, सॉरी यह है 39, जब 39 में आप 13 ऐड करोगे तो आएगा 52, अर्थात 83 में ऐड करना पड़ेगा 52। तो अगली संख्या आ जाएगी 135, अर्थात जो ऑप्शन नंबर 2 है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, स्थानांतरी कृषि का अन्य नाम क्या है? जो स्थानांतरी कृषि है उसे झूम कृषि भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर होगा। साकेत, साई, माई, नैनी निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? तो भाई किस खेल से संबंधित है? देखिए बैडमिंटन, कबड्डी, एथलेटिक्स या टेनिस। तो वो है टेनिस से संबंधित। ऑप्शन नंबर 4 जो इसका करेक्ट आंसर होगा भाई। अगला क्वेश्चन देखिए, 90 ग्राम पानी में मौजूद मोल की संख्या है। तो भाई मोलों की संख्या ज्ञात करनी है। H2O क्या होता है? पानी। H2O होता है पानी। ठीक है, तो 90 ग्राम में जो मौजूद जो मोलों की संख्या आ जाएगी वो कितनी आएगी भाई? जो मोलों की संख्या का फॉर्मूला होता है क्या होता है? वास्तविक भार W और अणु भार, यही तो होता है इसका फॉर्मूला। तो देखिए भाई अणु भार आपका कितना हो जाएगा? H2O है, तो H2O में H का तो हो जाएगा 2, ठीक है, और इसका हो जाएगा 16, अर्थात जो अणु भार आ जाएगा वो तो आपके पास आ गया 18, और वास्तविक भार दे रखा है 90 ग्राम। तो 90/18, 5 मोल इसका आंसर। एक ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कथन दिया गया है और तर्क दिए गए हैं, बताना है कि कौन सा तर्क अंतर्निहित है। कथन दिया गया है, प्रिंसिपल ने छात्रों से कहा जिस तरह से हम खाते हैं, स्नान करते हैं आदि वैसे ही स्वच्छता बनाए रखना नियमित कार्य करना का हिस्सा होना चाहिए। तो अब देखिए इसमें क्या दिया हुआ है। तर्क, व्यक्तिगत स्वच्छता, पर्यावरण स्वच्छता विभिन्न क्षेत्र है जहां अपनाया जाता है। तो भाई ये बिल्कुल सही है। जहाँ स्वच्छता को ये मिसप्रिंट हो गया फिर से, जहाँ स्वच्छता को अपनाया जाता है, तो ये ऑप्शन नंबर 1 ये तो तर्क संगत है, तर्क निहित है। स्वच्छता भक्ति से भी बढ़कर है। तो भाई इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते हम, ठीक है, धर्म वगैरह के बारे में कुछ नहीं कहना चाहिए, ना भक्ति वगैरह के बारे में कुछ कहना चाहिए। इसी प्रकार से इस क्वेश्चन में होगा, इसके बारे में हम कुछ कह नहीं सकते कि अंतर्निहित है या अंतर्निहित नहीं है। तो जो केवल लेकिन एक तर्क के बारे में हम कह सकते हैं कि ये अंतर्निहित है, तो ऑप्शन नंबर 1 है। वो जो ऑप्शन नंबर 4 है कि केवल तर्क एक अंतर्निहित है, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओम के नियम के अनुसार एक स्थिरांक है। तो भाई ओम का नियम क्या होता है? V बराबर क्या होता है? IR। V बराबर IR होता है, अर्थात R बराबर V/I, जो V/I दिया है। तो ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक टंकी में 2 नल है, पहला टंकी में पानी भरता है, दूसरा टंकी में पानी निकालता है, 4 घंटे में भरी जाती है। जब केवल पहला नल खुला है तो 12 घंटे में। जब दोनों नल खुले हैं तो पूर्ण टंकी खाली करने में कितना समय लगता है जब केवल दूसरा नल खुला होता है? तो देखिए भाई कैसे करेंगे। भाई टंकी भरने में जो कार्य हो रहा है वो 4 घंटे में हो रहा है भाई, 4 घंटे में टंकी भरी जाती है, ये लिखा हुआ है। तो 1 घंटे में किया गया कार्य कितना हो जाएगा टंकी द्वारा? 1/4। सही बात है। अब टंकी खाली करने में कितना दिया हुआ है वो हमें पता नहीं है, तो हम मान लेते हैं x। तो 1 घंटे में कितना हो जाएगा? 1/x। अब इसने बोला है कि जब केवल पहला नल खुला होता है तब तो 4 घंटों में भर जाती है,
वो 12 घंटों में जब दोनों नल खुले होते हैं, 12 घंटों में भरती है जब दोनों नल खुले होते हैं। तो एक तो अगर जब भरती है तो उसके लिए प्लस लेते हैं और खाली करते हैं तो माइनस लेते हैं, मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। और ये आ जाएगा कितना, 1 घंटे के लिए 1/12 आ जाएगा टोटल। इसको सोल्व कर लीजिए। जब सोल्व करेंगे अपन तो जो x का मान आ जाएगा वो हमारे पास 1/6 आ जाएगा। x का मान आ गया 1/6, अर्थात कि जो 1 घंटे में खाली किया गया कार्य वो आ गया। तो अब खाली करने वाले जो नल होगा वो कितना आ जाएगा भाई, वो 1 सही 1/6 हो जाएगा। क्योंकि हम जब भी निकालते हैं कि 6 घंटे के लिए तो 1 घंटे के लिए 1/6 कर देते हैं। तो वैसे ही जब x का आया 1/6 मान, तो 1 घंटे के लिए कितना हो जाएगा, 1 सही 1/1/6, अर्थात जो वो हो जाएगा 6 घंटे। तो अर्थात वो 6 घंटे में खाली कर देगा। ऑप्शन नंबर 3 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, और आज का लास्ट क्वेश्चन, पाइप ए आग 8 घंटे में और पाइप बी 6 घंटे में, पाइप और सी जो है 24 घंटे में टंकी भर सकते हैं। यदि सभी पाइप खुले हैं तो टंकी को भरने में 2.4 घंटे लगते हैं। तो पी का मान ज्ञात करें। देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है कि ए तो करता है 8 घंटे में, तो इसका 1 घंटे का कार्य अभी ऊपर बताया मैंने 1/8 हो जाएगा, ठीक है। और जो पाइप बी है वो पी घंटे में, तो इसका जो हो जाएगा प्लस 1/p हो जाएगा, प्लस सी का हो जाएगा 1/24। अब क्या देखो प्रश्न में क्या बोला है कि अगर टंकी को भरने में 2.4 घंटे, अगर तीनों एक साथ चला दिए जाएं तो 2.4 घंटे लगते हैं। मतलब इन तीनों का 1 घंटे का कार्य बराबर हो जाएगा किसके, 1/2.4 घंटे के। पी का मान हमें ज्ञात करना है। ये सीधी सी इक्वेशन, इसको सोल्व कर लेंगे। तो देखिए सोल्व करते हैं, कैसे करेंगे। ये हो जाएगा 1/p, पक्षांतरण करके बाहर निकाल लीजिए। 2.4 माइनस ये माइनस में हो जाएंगे सारे, -1/8, इसका एलसीएम लेंगे 24, ये जाएगा 10 बार, -1 -3, तो 1/p आ जाएगा आपके पास कितना, 6/24, अर्थात 6/24 को क्या लिखते हैं 1/4। तो भाई 1/p का मान आ गया 1/4, तो p का मान क्या हो जाएगा 4 घंटे, अर्थात जो पाइप b है इसको कितना टाइम लगेगा भाई, 4 घंटों का जो p दिया हुआ था। तो ऑप्शन नंबर 3 जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का मॉडल पेपर जो आपका 10 अक्टूबर शिफ्ट 3rd में लगा था प्रीवियस ईयर के एग्जाम में ग्रुप डी के लिए। बने रहिएगा आराध्य आरएस एकेडमी के साथ। इसी प्रकार से आपका जब तक एग्जाम चलेंगे तब तक आपको मॉडल पेपर्स प्रोवाइड किए जाएंगे। और अगर आप अभी भी नए हैं हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, पास में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।